राम राम दोस्तों। देखिए पानी बारिश हो रही है बहुत ज़्यादा। संडे का दिन है, आज कंपनी नहीं जाना है, इसीलिए मैं छाता लेके जा रहा हूँ चाय का सामान लेने। बाहर निकला, देखिए कितना पानी सब भर गया है बारिश का। बहुत ज़्यादा पानी भर गया है, आगे तक जहाँ हम लोग बसें आती वहाँ तक पानी भर गया है। फिर मैं दुकान पर पहुँचा, भैया से सामान लिया, दूध और टोस्ट कहाँ चाय के साथ खाने के लिए। फिर मैं वापस रूम पे आ गया। रूम के देखिए बजिए का इंतजाम हो रहा है, और मैंने तो पोहा का नमकीन बनाया और चाय रेडी हो गया। चाय वाय पी के फिर थोड़ी देर में मैं पानी लेने जाना था, इसके रूम पे पानी नहीं था। ये छाता लेके पानी ले लेके रे निकला, वहाँ रास्ते में पानी भरा हुआ था।